मिनी शेख ब्लॉग में हम कुआ की कर रहे हैं साफ सफाई। तो दोस्तों ब्लॉग देखिए। ये लीमड़े को उखाड़ने की प्रक्रिया चल रही है। दोस्तों छोटे छोटे ब्लॉग बनते रहते हैं दोस्तों। दोस्तों टूट गई लीमड़ी और आ चुकी है। ये छोटे छोटे मिनी ब्लॉग कैसे लगे आपको? दोस्तों कुएं में बहुत ऊपर पानी आ चुका है।